सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले हैं वेडिक्टस सिरप्स के बारे में। वेडिक्टस सिरप्स का क्या यूज है, कब इसको यूज किया जाता है, कितने दिनों के जाता है, यूज करने से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, यूज करने से आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके अंदर क्या क्या इंग्रीडियंट्स है, मॉलिक्यूल्स है, कंपोजिशन लगे और ये किस प्रकार काम करता है, उसका डोज से डोसेंस कितना होना चाहिए, और ये सिरप्स का इस्तेमाल किन को नहीं करना चाहिए, और ये सिरप्स का इस्तेमाल करते समय क्या क्या प्रिकॉशंस रखना चाहिए। तो वेडिक्टस सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या फिर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं वेडिक्टस सिरप, जो कि हमारे पास 100 ml का बॉटल है, जिसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी अराउंड 86 यानी कि 86 रुपये के करीब इसकी एमआरपी है। वेडिक्टस सिरप को हेगड़े एंड हेगड़े यानी कि शॉर्ट टर्म में बताए तो एचएनएस फार्मा कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामसेस कंपनी है और बहुत सारे एलोपैथिक मेडिसिन भी बनाती है। वेडिक्टस सिरप का यूज के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल अगर आपको खांसी वगैरह आ रही है या फिर आपको सर्दी या फिर नाक बह रही है या फिर आपको बार बार छींकें आ रही है तो उसको इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि वेडिक्टस कफ सिरप को यूज़ करने से बेनिफिट मिलेगा कि अगर आपको खांसी वगैरह है या फिर आपको नाक बह रहा है या फिर आपको बार बार छींकें आ रही है या फिर आपके गले में कुछ दर्द है तो उसको ठीक करने के लिए वेडिक्टस कफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। वेडिक्टस कफ सिरप्स के एक हनी बेस्ड है और आयुर्वेदिक सिरप्स है, यानी कि वेडिक्टस कफ सिरप्स के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं वो सब आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है। वेडिक्टस कफ सिरप्स का डोज और डोसेस की बात करें तो इसका डोज और डोसेस अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। वेडिक्टस कफ सिरप्स का इस्तेमाल जिनको नहीं करना चाहिए, अगर कोई लेडीज प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग करा रही है या कोई पेशेंट जिनको लीवर या किडनी से जुड़ी कुछ डिजीज है तो इन कंडीशन में वेडिक्टस कफ सिरप्स का इस्तेमाल नहीं करें। वेडिक्टस कफ सिरप्स को यूज करने के पहले अपने जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करिए, बाद में इस कफ सिरप्स का इस्तेमाल करिए। अपने मन से वेडिक्टस कफ सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करिए। तो वेडिक्टस कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट तो कमेंट सेक्शन में बताए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल दिया है वहां पर बताए। वेडिक्टस कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज के लिए था। कोई भी कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने के पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।